Good afternoon, dear students. First of all, on behalf of the Department of English, Mahila Mahavidyalaya Nagpur, I welcome you all to this 14 days virtual lecture series conducted for the students of BA first semester. Dear students, as you all know, today is the 9th day of this lecture series. On this occasion, we have invited Dr. Ghizala Hashmi. Before I proceed, I would like to introduce her to you all. Dr. Ghizala Hashmi is an assistant professor, senior grade. She is working in Seth Kesrimal Porwal College, Kamti. She has got a huge experience of teaching in the field of higher education. She taught in different colleges and polytechnics as well. She has completed one minor research project, which was sponsored by UGC. She also holds the position of CDC member and also is the editor-in-chief of the college magazine. She has also organized various webinars, including one in collaboration with GAD, TLC of MHRD, Government of India. She has contributed many research papers in different national and international journals of high repute. She has also contributed a chapter in some chapters in different books. She frequently contribute in different newspapers. She has got huge experience and her research contribution is highly praiseworthy. I hope her deliberate discussion on the topic assigned to her will definitely benefit you all. So once again, I welcome Dr. Ghizala Hashmi to this lecture series, and without wasting time, I request her to carry out the session. Dr. Hashmi Madam, over to you. Thank you so much, sir, for the wonderful introduction. I'm deeply honored and blessed to be here today. Thank you for giving me this opportunity to connect with the students, and I hope the students will really enjoy and benefit from this session. Thank you, sir. So we shall start with the lecture. Yes, ma'am. So my dear students, today we'll be studying To Autumn, the poem, actually it is Ode to Autumn by John Keats. This is one of the most extraordinary poems of John Keats, a beautiful and what do you say, mellifluous explanation done by John Keats. And you will see that we are thoroughly going to enjoy this poem. Okay, and students, in this poem, you'll find very some difficult words, some words which you have heard for the first time. You'll learn many English words today. Autumn, actually it means Sharad Rutu. And spring, that is Vasant Ritu, right? Am I audible, sir? Yes, ma'am, you are audible, but voice is a little bit breaking. You have a little bit problem with your connectivity, I think so, because yes now you are audible.
not able to move my slide. Madam, will you do one thing? You stop screen share and again start it. Okay, sir. Yeah, now it's working. Yeah, it's working, ma'am. Yes, sir. Yes, it's working. So we'll start. So a little bit about the poem now. To Autumn, it is an ode by the English romantic poet John Keats, and it was written in 1819. So, To Autumn, ये English romantic poets का एक group था जो nature के बारे में लिखते थे, scenes, sceneries के बारे में लिखते थे, cottages के बारे में लिखते थे, और brooks, streams, and beautiful birds, and what do you say? They used to appreciate nature. The same way, John Keats, इन्होंने बहुत सारे odes लिखे. आपको पता चलेगा कि ये आगे चलते थे. John Keats, like he expired only when he was 25 years old, 25, 26 years old. Okay, और 25 साल की उम्र में इनकी death हुई tuberculosis से, TB से, जो आज एक बहुत आम बीमारी है जिसका इलाज है, लेकिन पहले इसका इलाज नहीं था. और बहुत सारे हमारे इंग्लिश लिटरेचर में पोएट्स, ऑथर्स, दे हैव सकम्ब्ड टू ट्यूबरकुलोसिस. ओके, तो जॉन कीट्स भी लाइक वेरी यंग एज में 25-26 साल की उम्र में ट्यूबरकुलोसिस से इनकी मौत हो गई. और इसके पहले उन्होंने बेहतरीन, वेरी नाइस, लाइक ब्यूटिफुल ओड उन्होंने लिखा है, जैसे ओड टू नाइटिंगेल, ओड ऑन अ ग्रेशियन अर्न, ओड टू ऑटम, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. So these are some of the very celebrated poems in English language. This poem, it praises autumn. Autumn के बारे में बहुत अच्छा अच्छा लिखा है, बहुत तारीफें की है. क्यों? क्योंकि autumn में बहुत अच्छे फसल आती है, beautiful season रहता है, और एक transition period रहता है. Autumn से we are going towards the winter. यहाँ पे बहुत ये मौसम ऐसा है कि ये पतझड़ हो रहा है, और फ्रूट्स, वेजिटेबल्स सबसे बेस्ट हार्वेस्ट हो रहे हैं, फसल बहुत अच्छी निकल रही है, हर तरफ खेतों में काम हो रहे हैं, खेत फसल से लहरा रहे हैं. सो इट इज अ ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल सीनरी. जस्ट इमेजिन फील्ड्स, पीपल वर्किंग इन फील्ड्स, बहुत सारा क्या बोलते हैं, फल निकल रहा है. अब ये टू ऑटम में एप्पल्स और हेजलनट्स का डिस्क्रिप्शन, ये वर्ड्स यूज किए हैं. फॉर एग्जांपल, हमारे यहाँ अब नागपुर में संतरा फेमस है, तो सोचिए कि ये मौसम है और फसल निकल रही है, बहुत सारा ट्रक भर के आ रहा है, अच्छा ताजा फल मिल रहा है खाने के लिए, अच्छे वेजिटेबल्स मिल रहे हैं हम लोगों को, एवरीथिंग इज ब्यूटिफुल एवरीवेयर. तो ये पोएम यही इसी चीज को सेलिब्रेट करती है, ऑटम को, शरद ऋतु को सेलिब्रेट करती है. ओके, फिर दिस इज जॉन कीट्स. तो इन्होंने मतलब 1795 में इनका बर्थ हुआ एंड 1821 में इनकी डेथ हुई. ओके, फिर नाउ स्टूडेंट्स क्या करेंगे, ये मतलब एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल पोएम है. आप, मैं पढ़ती हूँ, आप सुनिए, एक एक लाइन को देखिए. पहले हम पढ़ेंगे और इसके बाद हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देंगे, सुनेंगे. ओके, सी, सीजन ऑफ मिस्ट एंड मेलो फ्रूटफुलनेस, क्लोज बॉसम फ्रेंड ऑफ द मैच्योरिंग सन, कॉन्स्पायरिंग विद हिम हाउ टू लोड एंड ब्लेस विद फ्रूट्स द वाइन्स दैट राउंड द थैश्ड ईव्स रन, टू बेंड विद एप्पल्स द मोस्ट कॉटेज ट्रीज, and fill all fruit with ripeness to the core, to swell the gourd and plumb the hazel shells with a sweet kernel, to set budding more and still more letter flowers for the bees, until they think
warm days will never cease, for summer has overbrimmed the clammy cells. Okay, this is the first stanza. And second stanza. देखना play of words, देखना कैसे words उन्होंने use किए हैं, और आप ये सोचिए कि कितने कितना समझ में आ रहा है और कितने words आपके लिए नए हैं. Okay. Who had not seen thee oft amid thy store? Sometimes whoever seeks abroad may find thee sitting careless on a granary floor. Thy hair soft lifted by the winnowing wind, or on a half-reaped furrow, sound asleep, drowsed with the fume of poppies, while thy hook spares the next swath and its oil-twined flowers. And sometimes, like a gleaner thou dost keep steady thy laden head across a brook, or by a cider press with patient look, thou watchest the last oozing hours by hours. Now, third and final stanza. Where are the songs of spring? Aye, where are they? Think not of them, thou hast thy music too. While barred clouds bloom the soft dying day and touch the stubble plains with rosy hue, then in a wailful choir the small gnats moan among the river sallows borne aloft, or sinking as the light wind leaves or dies, and full-grown lambs loud bleat from hilly bone. Hedge crickets sing, and now with treble soft the red-breast whistles from a garden croft, and gathering swallows twitter in the skies. See, beautiful poem, beautiful words. So what actually makes this poem to the Ode to Autumn, to Autumn, so beautiful? So let's see. First of all, the sound of the poem, like it is very pleasing. Bahut sundar lagta hai ye jo poem hum padhte hain. इसके साउंड्स, उसके बीच बीच में जो राइमिंग वर्ड्स आते हैं, अगर आपको ये थोड़ी बहुत भी समझ में आई होगी तो आपको ऐसा लगा होगा कि ये पोएम बहुत हैप्पी पोएम है, बहुत हैप्पी पोएम है, बहुत नोबल पोएम है, और ऐसा लग रहा है कि जैसे ऑटम में बहुत सारे फल वगैरह निकले हैं तो उसके ऊपर बीज जैसे हमिंग कर रहे हैं, गुनगुन गुनगुन कर रहे हैं, वैसी हम लोगों को आवाज आ रही है. ओके, तो इसमें जो साउंड्स हैं वो बहुत प्यारे हैं, और जैसे उसमें अब लास्ट स्टांजा में ये लिखा है कि लैम्स ब्लीट, तो लैम्स जो बकरी के बछड़े हैं उनके जो ब्लीटिंग आवाज है, वो बा बा साउंड है, वो बहुत वार्म साउंड नहीं है, वो बहुत अच्छी प्लीजिंग साउंड नहीं लगती है कानों को. और गनेट्स, नेट्स मतलब छोटी छोटी मक्खियां जो फलों पे सब्जियों पे भिनभिनाती हैं, तो उनकी भी जो साउंड है वो भी बहुत अच्छी नहीं लगती है. तो ये लास्ट स्टांजा थोड़ा सा ऐसा लगता है कि सैड है, पहले दो स्टांजास आर वेरी हैप्पी. ओके, तो रेड ब्रेस्ट ये एक रॉबिन नाम की चिड़िया का नाम है जो रेड कलर की होती है, और फिर स्वालोज ये भी एक टाइप ऑफ बर्ड्स हैं, इनकी आवाजें भी अच्छी लगती हैं, लेकिन ये दोनों बर्ड्स दे आर नॉट सिंगिंग बर्ड्स. जैसे नाइटिंगेल है, कक्कू है, ये सिंगिंग बर्ड्स हैं, गाना गाती हैं, है ना. तो ये जो रॉबिन है और स्वालो है ये सिंगिंग बर्ड्स नहीं है, लेकिन ये बर्ड्स जब आती हैं तो हमको पता चलता है कि विंटर, सर्दी का मौसम नजदीक है, ठंड का मौसम नजदीक है. ओके, दिस आर द साइंस, क्योंकि ये बर्ड्स माइग्रेटिंग बर्ड्स हैं, एंड सारा विंटर वो इंग्लैंड में नहीं रहते. अब देखिए बेटा, ये पोएम्स ये पूरा दे आर बेस्ड इन इंग्लैंड, तो हम इंग्लैंड के फल, इंग्लैंड की सब्जियां, और इंग्लैंड के मौसम, इंग्लैंड की चिड़िया, इंग्लैंड के सीनरी के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ. तो ये बर्ड्स जो माइग्रेटिंग बर्ड्स हैं ये अफ्रीका में चली जाती है, और जब ऑटम आता है तो दे कम बैक टू इंग्लैंड. ओके, फिर इसकी इमेजरी, ये जो के इट इज मतलब एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल है. फर्स्ट स्टांजा में ही हम लोगों को पता चलता है कि सूरज की किरण आ रही है, और देखिए समर के जैसी सूरज में तेजी नहीं है, इट इज नॉट वेरी हॉट, इट इज वार्म,
ओके इट इज प्लीजिंग ओके और वो अपनी रोशनी डालकर सारे फलों को सब्जियों को राइप कर रहा है पका रहा है ओके कच्चेपन से वो अब पक रहे हैं और हार्वेस्टिंग का सीजन है हार्वेस्टिंग का सीजन फसल निकालने का सीजन है ओके एंड क्या हो रहा है सारे जो गॉड्स GOURDS गॉड्स लौकी और एप्पल्स मतलब ये एक एक नाम दिया गया है ये बताने के लिए कि ऑल वेजिटेबल्स ऑल फ्रूट्स ये सब अब स्वेल हो रहे हैं मतलब ये पक रहे हैं इनका साइज बड़ा हो रहा है और अंदर तक ये पक रहे हैं और जो बीज हैं हनी बीज ये सारे फूलों से रस जमा करके शहद बना रही हैं और शहद बना के जो शहद के छत्ते हैं हनी कॉम्ब्स शहद के छत्ते हैं वो भी रस से भरे हुए हैं ओके मतलब हर तरफ हर चीज पकी हुई है खाने के लायक है स्वीट है मुंह में से पानी आ रहा है इतनी अच्छी मीठी फ्रूट्स आ गई हैं ओके फल आ गए हैं और हर तरफ पोयम में यही बता रहा है कि देयर इज अ रिच बाउंटीफुलनेस ऑफ फूड मतलब हर तरफ खाना है हर तरफ चीजें हैं जो खा सकते हैं और सीन इज एक्सट्रीमली पेस्टोरल पेस्टोरल बेटा ये लिटरेचर के बच्चों को पता होगा लेकिन पेस्टोरल सीन मतलब गांव का सीन जहाँ पे खेती बाड़ी हो रही है फल के बागीचे हैं ओके और एक शेपर्ड अपने शीप्स को गोट्स को लेके पेड़ के नीचे बैठा है ओके गाय घास चर रही है हर तरफ शांति ही शांति है सिर्फ बर्ड्स की आवाज आ रही है और फिर एक छोटा सा मीठे पानी का झरना अपनी सुंदर वो जो कल कल की आवाज है उससे बह रहा है ओके तो ये सब जो सीन है ये प्योरली कंट्री साइड का सीन है कंट्री साइड विलेज साइड का रूरल सीन है और ऐसा सीन आपको सिटी में देखने को बिल्कुल नहीं मिलेगा तो और ये जब सीन सीनरी ये जो रूरल का मैंने आपको डिस्क्राइब करके बताया अभी ये टिपिकल है रोमांटिक पोएट्री में और रोमांटिक पोएट्स ऐसे ही इसी सीन सीनरी पे पोएम्स लिखते हैं नेचर के बारे में और उसकी ब्यूटी के बारे में तो अपने जो आज के पोएट हैं जॉन कीट्स तो यू नो ये भी तो एक रोमांटिक पोएट है एंड देयरफॉर वी नो के ही हैज रिटन वंडरफुल पोएट्री दैट इज ऑन ओड टू ऑटम ओके तो सेटिंग समझ में आ गई आपको तो अब थोड़ा बहुत जॉन कीट्स तो मैंने आपको पहले बताया कि ये 26 की उम्र में इनकी डेथ हो गई और 26 की उम्र तक इन्होंने जितनी पोएम्स लिखी दे वर वंडरफुल मतलब ऐसी पोएम्स हैं कि जब तक पढ़ाई होगी इंग्लिश पोएम्स की पढ़ाई होगी इनका नाम हमेशा अमर रहेगा ओके तो ये जब थे जिंदा तो उस वक्त बहुत बड़े बड़े पोएट्स रोमांटिक एज में बहुत अच्छी अच्छी पोएम्स लिख रहे थे तो जॉन किट्स का भी ये था कि आई शुड स्टैंड विद देम तो मेरा भी लाइक स्टैंडिंग उनके साथ होना चाहिए तो वो इंग्लिश पोएट्स जो थे उस जमाने में रोमन और ग्रीक क्लासिक्स से बहुत प्रभावित थे सो इतना डीप अपन इसमें नहीं जाएंगे बेटा क्योंकि आप लोगों को इतना ये काम नहीं आएगा सो लेकिन इतना पता है कि ये टू ऑटम है ना ये एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है क्लासिकली जो रोमांटिक एस्पेक्ट का मेल जोल का ओके तो थोड़ा थोड़ा सा हम देखेंगे कि क्लासिक एस्पेक्ट क्या है और रोमांटिक एस्पेक्ट क्या है ओके क्लासिकल एस्पेक्ट ये है कि ये ट्रेडिशनल फॉर्म जो रोमन्स और ग्रीक्स फॉलो करते थे जैसे वो पोएम्स लिखते थे उसको फॉलो करना तो क्लासिकल एस्पेक्ट में क्या है वो किसी चीज को मतलब गॉड या गॉडेस से लिंक करते थे तो यहाँ टू ऑटम में जॉन कीट्स ने भी यही किया है कि ऑटम को उसने एक काइंड ऑफ गॉडेस बनाया है एक देवी के रूप दिया है और ये कैसी देवी है ये हम लोगों को पता चलता है पहले से ही पता चलता है कि क्लोज बॉसम फ्रेंड तो हमें आगे मैं लाइन बाय लाइन आपको जब ये पोएम समझाऊंगी तो उसमें आपको पता चलेगा कि ये जो हमारी गॉडेस है गॉडेस कौन है ऑटम ऑटम जो सीजन है ना तो उसको हमने गॉडेस का रूप दिया है और हमारी ये जो गॉडेस है ये जो ऑटम सीजन है बहुत सारे काम कर रही है
ओके तो पर्टिकुलरली सेकेंड स्टांजा में हम देखेंगे कि वो कैसे कैसे काम कर रही है, कि जो फसल उग रही है उसको देख रही है, फसल को पकाने का काम उसका है, फसल जब वो कट रहा है तो उसको थ्रेशिंग कर रहे हैं, थ्रेशिंग वो फसल को जैसे घास का गेहूं का है, चावल का है, तो उसको पटक पटक के पीट पीट के चावल अलग करते हैं और कचरा अलग करते हैं, दैट इज कॉल्ड एज थ्रेशिंग, तो वो हो रहा है। फिर पॉपीज, पॉपीज मतलब खसखस, खसखस का पेड़, ओके खसखस के पौधे, एक्चुअली नॉट पेड़, पौधे, सो उसको फूलों को तोड़ा जा रहा है हुक से, फिर उसको ड्राई करेंगे, ड्राई करके उसमें से खसखस निकालेंगे, है ना। और ये सब फसल जब सब निकल जाती है तो आप बच्चे लोग बहुत सारे खेती बाड़ी से अनजान नहीं है, आप सबको पता है कि जब फसल निकल जाती है फिर एक अलग से काम ये होता है कि बचा हुआ जो उसमें गिरा हुआ धान है या फिर बचे हुए कुछ आलू है या कुछ रेडिशेस हैं, कैरेट्स हैं, जो भी बचा हुआ है उसके लिए फिर और आदमी लगाना पड़ता है कि वो बचा हुआ भी निकाल के जमा करे। तो ये जो बचा हुआ लास्ट में जो निकाल के अनाज या फल फूल व्हाटएवर जो निकालते हैं, दिस इज कॉल्ड एज ग्लीनिंग, GLEAN, ग्लीनिंग, ओके तो इसको ग्लीनिंग कहा जाता है। और फिर जो हमारी देवी है, कौन सी, ऑटम, ऑटम गॉडेस है, तो वो क्या कर रही है, वो ये भी देख रही है कि सब फसल को मतलब थ्रेशिंग करने के बाद, हार्वेस्टिंग करने के बाद, उसको अलग अलग करने के बाद, वो सब एक ग्रेनरी में जमा कर रहे हैं लोग, ग्रेनरी, जैसे ग्रेनरी मतलब जहां पे अनाज जमा करके रखते हैं बेचने के पहले, सो वहां पे भी वो बैठ के देख रही है कि प्रॉपरली कुछ काम से काम हो रहा है कि नहीं। और उसके बाद वो ये भी देख रही है कि एप्पल्स जो तोड़े जा रहे हैं, एप्पल्स निकाल रहे हैं, तो उसको उसका साइडर वाइन, साइडर, एप्पल साइडर बोलते हैं, CIDER, साइडर, दैट इज एप्पल वाइन, तो एप्पल वाइन कैसे बन रहा है प्रॉपर, मतलब आखिरी बूंद तक वो वेट करके देखेगी कि उन्होंने प्रॉपर निकाला। ये तो मतलब एक सीजन का स्पेशलिटी बताया है कि ये ऑटम सीजन में इतने सारे काम होते हैं। ओके फिर क्या होता है कि दिस इज द क्लासिकल एस्पेक्ट पोयम का, और इस जब तक ये ऑटम गॉडेस का काम है फर्स्ट स्टांजा में, सेकंड स्टांजा में, तब तक पोयम इज वेरी हैप्पी हैप्पी हैप्पी। फिर थर्ड स्टांजा में हमारी गॉडेस गायब हो जाती है, देयर इज नो मेंशन ऑफ द गॉडेस, नो मेंशन ऑफ द ऑटम, सो थर्ड स्टांजा में द पोयम इट बिकम्स अ लिटिल बिट व्हाट डू यू से अनहैप्पी, अ लिटिल बिट सैड। ओके फिर इसका रोमांटिक एस्पेक्ट क्या है, कि रोमांटिक एस्पेक्ट मैंने आपको पहले बताया कि रोमांटिक पोएट्स कैसे पोएम लिखते हैं, कि एक छोटा सा झोपड़ा है, उसके ऊपर घास की रूफ है, छत उसकी घास की है, बहुत बड़े बड़े फील्ड्स हैं, मैदान है, फील्ड्स में लोग काम कर रहे हैं, और मैदानों में शीप, गोट्स, गाय, भेड़, बकरी, ये सब चारा चर रहे हैं, एक छोटी सी ब्रूक, एक स्मॉल रिवर, ब्रूक, झरना बह रहा है। ओके और यहाँ ऐसा लगता है कि यहाँ सब कुछ बहुत क्लीन है, बहुत प्योर है। ओके यहाँ पे कुछ भी अननेचुरल नहीं है, एवरीथिंग इज नेचुरल, एवरीथिंग इज अनस्पॉइल्ड, कुछ भी यहाँ बिगड़ा हुआ नहीं है। ऑल द फूड दैट इज डिस्क्राइब इज सुपर हेल्दी एंड होलसम, जैसे एप्पल्स हैं, हेजलनट्स हैं, हेजलनट एक फ्रूट ही है जो व्हाट डू यू से, आप हेजलनट खाए में सुना होगा, लाइक इसकी आइसक्रीम बनती है और चॉकलेट्स बनते हैं, और यह हेजलनट फ्लेवर का, और न्यूटेला, न्यूटेला अगर आपने कभी देखा होगा, सुना होगा, यूज किया होगा, तो न्यूटेला इज मेड ऑफ हेजलनट्स। ओके फिर अपन आते हैं द ऑटम फिगर एंड एटमॉस्फेयर ऑफ द पोएम। देखिए ऑटम में मतलब एक इंटरेस्टिंग बात ये पूरी पोएम की है कि इसमें कोई पीपल नहीं है, देयर आर नो पीपल इन द पोएम। ओके कोई लोग नहीं है, मतलब कोई आदमी नहीं खड़ा रह के बोल रहा है, मतलब कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे बस प्लांट्स का डिस्क्रिप्शन है और एनिमल्स का डिस्क्रिप्शन है,
ओके और मैं भी हो सकता है कि अगर लोग होते तो फिर वो बातचीत करते, उनके डायलॉग्स आते, उनकी थिंकिंग आती और पोयम का जो नेचुरल प्योर सीनरी है वो शायद डिस्टर्ब हो जाती. ओके तो इसमें ऑटम पोयम में देयर आर नो पीपल यू कैन सी. ओके नाउ चिल्ड्रन विल कम टू दी लाइन बाय लाइन डिस्कशन पोयम द ऑटम. ओके नाउ यू सी दैट फर्स्ट लाइन सीजन of mist and mellow fruitfulness. So season, okay, season you know, of mist. Mist is season is mausam. Kaisa mausam hai? Of mist. Mist matlab kohra, halka halka kohra hai. And mellow fruitfulness. Mellow matlab bahut mild, soumya. Okay, so autumn is the season of mist. When the clouds are hanging low, so autumn कैसा सीजन है जहां पे बादल तो है, मतलब ठंडी धूप है और बादल है एंड बादल थोड़ा सा नीचे तक आए हुए हैं तो इसलिए वो फॉगी फॉगी दिख रहा है, फॉग हो रहा. मेलो मैंने बोला माइल्ड, तो फ्रूटफुलनेस इज बीइंग फुल ऑफ फ्रूट एंड जूस. सो फ्रूटफुलनेस हर फ्रूट, हर वेजिटेबल, जैसे इन्होंने बोला है लौकी है, पम्पकिन्स हैं, व्हाटएवर जो भी हैं, वो सब पक गए हैं और जो भी फ्रूट्स हैं वो उसमें पूरा जूस भरा हुआ है, अब वो खाने के लिए रेडी है. हाँ, और ये मौसम कैसा है, फ्रूटफुल का मतलब फर्टाइल, बहुत उपजाऊ, बहुत इसमें जो हार्वेस्ट है, इसमें जो फसल है वो बहुत अच्छी आई है धूप से, और अब जो नरम जो हल्की धूप पे पड़ रही है इसके वजह से इट हैज बिकम वेरी स्वीट और पक गया है और अब ऐसा लग रहा है कि इस जमीन पे कभी फलों की सब्जियों की कमी नहीं होगी. सो सीजन ऑफ मिस्ट एंड मेलो फ्रूटफुलनेस, तो ये मौसम कैसा है, फॉग का और बहुत सारे पके हुए फलों का, पके हुए फसल का. क्लोज बॉसम फ्रेंड ऑफ द मैच्योरिंग सन, क्लोज बहुत नजदीकी, बॉसम फ्रेंड बेस्ट फ्रेंड, ओके, ऑफ द मैच्योरिंग सन. मैच्योरिंग सन यहाँ का मतलब अभी धूप ढलती ढलती धूप है, समर वाली धूप नहीं है. समर की जो गर्मी है, जो आग है वो अब खत्म हो गई है, अब धूप में थोड़ी सी नरमी है. ओके और ये बॉसम, सबसे बॉसम फ्रेंड मैच्योरिंग सन का कौन है, ये जो है, तो बॉसम फ्रेंड यहाँ पे है. तो ऑटम जो है ये किसका बेस्ट फ्रेंड है, ये सन का, ये जो नरम धूप दे रहा है, सन जो फलों को सब्जियों को पका रहा है, उसमें स्वीटनेस भर रहा है ना, उसको खाने के लायक बना रहा है. तो ये दोनों दोस्त मिलके ये सारे वेजिटेबल्स को, फ्रूट्स को, हार्वेस्ट को, है ना, पूरे खेतों को पका रहा है. ओके और हमने देखा है कि आगे आगे धीरे धीरे पता चलेगा कि ऑटम, और हम मैंने पहले एक्सप्लेन किया आपको कि ये गॉडेस के रूप में है. ओके तो शी इज पर्सनिफाइड एज ए वुमन. ओके तो पहले ये जो जमाना था उस समय ऑटम को कोई पोएट मैन के रूप में पेश करता, कोई पोएट वुमेन के, कोई पेंटर ऑटम को मैन के रूप में ड्रॉ करता, कोई औरत के रूप में ड्रॉ करता. लेकिन इस पोएम में हमें पता है, हमें आगे भी आपको लाइन बाय लाइन जब मैं बताऊंगी तो आपको पता चल जाएगा कि पोएट ने यहाँ पे ऑटम को एज अ वुमेन प्रेजेंट किया है, एज अ गॉडेस प्रेजेंट किया है. ओके सो अपनी बॉसम फ्रेंड है ऑटम, किसकी बॉसम फ्रेंड है वो, किसकी बेस्ट फ्रेंड है, सन की, मैच्योरिंग सन की. यहाँ मैच्योरिंग सन, मैच्योर आदमी हो रहा है तो बूढ़ा हो रहा है ऐसा ना, तो यहाँ पे सन बूढ़ा नहीं हो रहा है. तो एक्चुअली सन की गर्मी कम हो गई है, अब वो इतना गर्म है कि वो फलों को, फसल को पका सके. ओके और अब वो धीरे धीरे सूरज आसमान में सिंक हो रहा है, मतलब डूब रहा है. ओके इसलिए मैच्योरिंग सन.
Now, next lines. Conspiring with him how to load and bless with fruit the vines that round the thatched eaves run. So, conspiring. Okay, आपका friend, friends लोग ऐसे कार में पुसुर पुसुर करके planning करते हैं, किसी बच्चे की birthday party है, किसी friend की birthday party है, तो हम लोग कैसे celebrate करेंगे, कैसे surprise देंगे. वैसे यहाँ पे दो friends plan, secretly plan कर रहे हैं, conspiring कर रहे हैं. कौन है ये दो friends? अपना और son. Okay, सूरज son. तो ये दोनों लोग plan कर रहे हैं कि कैसे No, am I audible? So, am I audible? Okay. So, autumn यहाँ पे planning कर रहा है कि कैसे हम हर fruit को, हर vegetable को पकाएंगे और उनके जो वाइन्स हैं, जो जो वो बेल पे हैं, अब यहाँ पे फ्रूट द वाइन्स, फ्रूट वाइन्स पे है, तो यहाँ पे जो है अंगूर के बारे में बात कर रहे हैं, ग्रेप्स, ग्रेप वाइन के बारे में. सो तो ये बेल जो है ग्रेप्स की, तो वो लोग सूरज और ऑटम मिलके प्लान कर रहे हैं कि हम हर फ्रूट को इतना जूसी बना देंगे, हर ग्रेप के ग्रेप को, कि वो जो है बेल जो छत पे है, कौन सा थैच रूफ, थैच रूफ का मतलब छपरी, छपरी मतलब जो घास से वगैरह बनाई जाती है. ये देखो बेटा, यहाँ पे मैंने फोटो में एक एग्जांपल घर का बताया, इंग्लैंड में ये थैच्ड रूफ से बना घर है. ओके, मतलब ये घर पे क्या बोलते हैं, प्लांट्स की रूफ स्टिक्स करके उसको बनाया गया है. ओके, तो ये जो छपरी वाला है, तो इसपे ये कॉटेज पे क्या है, बहुत सारे ग्रेप वाइन्स हैं और ये ग्रेप वाइन्स अब झुक रहे हैं. ओके, विथ फ्रूट्स लोड एंड ब्लेस, तो ये किसकी ब्लेसिंग है, सूरज की और ऑटम सीजन की ये ब्लेसिंग है कि ये सारे जो ग्रेप्स हैं ये जूसी हैं और जूस से इतने भरे हुए हैं कि वो रूफ को भी झुका रहे हैं, वो इतने भारी हो गए हैं कि वो रूफ को भी झुका रहे हैं. ये देखो ये घर है, थैश्ड रूफ वाला, छपरी वाला घर, और इसके ऊपर आप देख रहे हैं ये दरवाजे पे ये पूरे वाइन्स लगे हुए हैं, ये खिड़की पे वाइन्स बह रहे हैं, चढ़ रहे हैं. ओके, और इस पे सब पे अब बहुत सारा ग्रेप फ्रूट है. अब आगे की लाइन है, थैच ईव्स रन, थैच ईव्स, यहाँ पे EVES दिया है, यह ईव्स मतलब इवनिंग, लेकिन एक्चुअली इट मींस ईव्स, EAVES, दरवाजे पे खिड़कियों थोड़ा सा आगे आगे आ रही है, दैट इज कॉल्ड एज ईव्स. तो वो बोलते हैं कि ये जो हिस्सा है इस पे बेल चढ़ेगी और इसको वो अपने भय पर फिर नेक्स्ट लाइन to bend with apples the most cottage trees. So bend, झुकाना, okay? मतलब ये जो बेले हैं, ये जो पेड़ हैं, ये सीधे सीधे खड़े नहीं हैं, ये फ्रूट के हेवीनेस से, फ्रूट के जूसीनेस से झुके हुए हैं. मतलब ये bend with apples, मतलब ये जो apples की जो क्या बोलते हैं heaviness है, भारी भारी जो हो गए हैं ये पक्के, बड़े बड़े जो हो गए हैं, फूल गए हैं, इसके वजह से पेड़ की डालियां झुक गई हैं. ओके, एंड तो विथ द मोस्ट कॉटेज ट्रीज, द मोस्ट कॉटेज ट्रीज मतलब, तो यहाँ पे जो मॉस, मॉस मतलब काई, काई से जमे हुए जो कॉटेजेस हैं, जो घर हैं, ओके, उसके ऊपर ये एप्पल के पेड़ टहनियां, एंड फिल ऑल फ्रूट विद द कोर, और ये ऑटम और सन मिलके क्या कर रहे हैं, हर फल को, हर फल को रहे हैं अंदर तक, बड़े बड़े पंपकिन्स हैं, है ना, गॉड्स हैं, एप्पल्स हैं, हेजलनट्स हैं,
इनको अंदर तक बीच में जा तक जाके कोर सी ओ आर ई कोर उसका सेंटर वहां तक जाके उसके फुल साइज तक उसको पका रहे हैं, उसको बड़ा कर रहे हैं और उसको खाने के लायक बना रहे हैं। टू स्वेल द गॉर्ड एंड प्लम्प द हेजल शेल्स, यही मीनिंग है कि गॉर्ड लौकी को उन्होंने बहुत बड़ा और अब खाने के लिए तैयार बना दिया है। अब वो इतनी बड़ी हो गई है ऐसा लग रहा है कि जैसे बलून बन गई है। और जो भी है कुकुम्बर्स ककड़ियां हैं, पम्पकिन्स हैं, मेलन्स हैं, पम्पकिन्स कद्दूस जो है, तरबूज है, मराठी कड़िंगल कड़िंगला समथिंग। सो सब फल और सब्जियां पक गई है, बड़ी हो गई है और अब खाने के लायक बन गई है। सो विद अ स्वीट कर्नल टू सेट बडिंग मोर, कर्नल मतलब उसका कोर है, जैसे आम का बीज है, हेजलनट का बीज है, ओके और एप्पल के बीच में बीज रहते हैं, तो बीज तक जाके ये सूरज ने और ऑटम सीजन ने मिलके इनको पकाया है और अब इनके पेड़ों पे अलग अलग मतलब फूल भी उग रहे हैं, जो संकेत है कि अब ये नेक्स्ट ऑटम सीजन में ये भी बड़े फुल साइज तक आ जाएंगे। एंड स्टिल मोर लिटिल फ्लावर्स फॉर द बीज, और वो फूल किसके लिए है, बीज के लिए है, ओके ये बीज क्या करेंगे, उसमें से फूलों से जूस लेके अपना छत्ता बनाएंगे और उसमें बनाएंगे। उनको ये बीज को ऐसा लग रहा है कि ये जो गर्म का मतलब जो हल्की हल्की गर्मी है, बहुत सुंदर गर्मी है, फलों को पकाने वाली जो गर्मी है, फूलों को उगाने वाली जो गर्मी है, ये कभी खत्म नहीं होगी, विल नेवर सीज मतलब स्टॉप, खत्म कभी नहीं होगी, ओके और फॉर समर हैज ओवर ब्रिम्ड देयर क्लैमी सेल्स, क्यों, क्योंकि ये मक्खियों ने क्या किया है, सारा रस सारा जूस निकाल निकाल के अब अपने छत्ते में डाला है और वो छत्ते अब जूस से हेवी हो गए हैं, भर गए हैं, एंड दे हैव बिकम वेरी जूसी स्टिकी क्लैमी सेल्स, क्लैमी मतलब बहुत स्टिकी स्टिकी, शहद जैसे स्टिकी रहता है, जैसे अब उनका हर छत्ता जो है वो जूस से भर गया है, स्टिकी हो गया है। ओवर ब्रिम्ड मतलब फुल होके ऊपर से बहना, ओके मतलब बहुत सारा रस ये बीज ने जमा किया है, ओके तो नाउ विल सी दैट। अब ये फर्स्ट स्टांजा खत्म हो गया, तो फर्स्ट स्टांजा का कि यू आर इंटीमेट, यू आर बेस्ट फ्रेंड ऑफ द सन, लाइट एंड हीट से फ्रूट एंड वेरी ओल्ड फैशन वर्ड फॉर यू, ओके सो दी इज यू, दाई इज योर्स, दाई मीन्स योर्स, सो ही सेज के नाउ सेकेंड स्टांजा में अपनी ये जो ऑटम गॉडेस हैं वो आ गई हैं,
ओके नाउ वो बोलते हैं कि ऑटम गॉडेस आपको तो हमेशा देखा गया है कि आप सारे जो लोग काम कर रहे हैं ऑटम के रिलेटेड आप वहां पे हो प्रेजेंट हो. समटाइम्स हूएवर सीक्स अब्रॉड मे फाइंड दिस सिटिंग केयरलेस ऑन अ ग्रेनरी फ्लोर. तो कभी कभी आपको देखा गया है कि आप आराम से ग्रेनरी फ्लोर ग्रेनरी जहां पे ग्रेन्स जमा करके रखते हैं गोडाउन के जैसा तो वहां पे फ्लोर पे बैठ के देख रही हो कि सब लोग बराबर काम कर रहे हैं कि नहीं. ओके कौन से काम कि ग्रेन जो थ्रेशिंग करके हार्वेस्ट लेके आए हो वहां पे बैठ के आप सेपरेट कर रहे हो ग्रेन को सेपरेट कर रहे हो. ओके जो फल है उनको अलग रख रहे हो उनके कर्नल्स उनके ऊपर का छिलका निकाल के अंदर का फ्रूट उसको आप अलग से जमा कर रहे हो. ये सब काम आप सुपरवाइजर की तरह देख रहे हो आप वहां पे बैठी हो. डाई हेयर सॉफ्ट लिफ्टेड बाय द विनोविंग विंड. तो तुम्हारे जो लंबे लंबे बाल हैं अब ये लंबे लंबे बाल डाई हेयर ये बोलने के बाद हमको यहाँ एग्जैक्टली पता चलता है कि ऑटम इज अ वुमन. ऑटम इज अ वुमन एंड लाइक एन ऑटम गॉडेस वो सारे काम देख रही है. तो तुम्हारे जो लंबे लंबे बाल हैं वो विनोविंग विंड मींस ब्लोइंग विंड मतलब जो तेज हवा चल रही है उससे तुम्हारे बाल जो उड़ रहे हैं. ओके तो वहां पे बैठ के तुम देख रही हो कि कैसे हवा से आपको पता है ना कि सूप रहते हैं बड़े बड़े ऐसे बड़े बड़े रहते हैं थालियां जैसे सूप जैसे रहते हैं उसको धान भर के ऐसे से हवा में शिफ्ट करते हैं ताकि कचरा अलग हो जाए और धान अलग हो जाए है ना. तो दैट इज कॉल्ड एज विनोइंग ब्लोइंग बाय द विंड. तो वो काम आप सुपरवाइज कर रही हो या फिर कभी कभी क्या होता है और ऑन ए हाफ रिप फरो साउंड स्लिप. तो फरो मतलब खेतों में थोड़े थोड़े से गड्ढे वड्ढे रहते हैं तो वहां जाके तुम बैठी हो और देख रही हो कि कैसे लोग खेतों में काम कर रहे हैं कैसे फसल को क्रॉप इस फसल उसको हार्वेस्ट कर रहे हैं निकाल रहे हैं जमा कर रहे हैं. और कभी कभी ये भी देखा गया है कि ऑटम कभी कभी बहुत गहरी नींद में सो भी रही है. ओके साउंड एस्लीप गहरी नींद में सोना मतलब इतना सारी जिम्मेदारियां हैं हमारी ऑटम गॉडेस के पास कि वो कभी कभी थक के सो भी जाती है. ओके फिर ड्राउज्ड क्यों With the fume of poppies, why in the hook? So, वो सो क्यों रही है? मतलब उसको नींद आ रही है. उसको she's feeling sleepy क्योंकि there is fume of poppies, fume that smell, खुशबू, okay? Of poppies, poppies मैंने आपको बोला खसखस. तो ये खसखस से मतलब हम लोग आमतौर पे Indian kitchens में इसको मसाले में मतलब डालते हैं, खाते हैं. लेकिन ये एक नशे का पदार्थ है. इससे ओपियम जो मतलब ये ड्रग्स है ना इससे बनते हैं. एंड सो वी नो तो शायद जब ये पॉपीज के ये देखिए यहाँ पे मैंने इमेज दिया है रेड कलर के छोटे छोटे फूल होते हैं और इससे फिर इनको फूलों को हुक से तोड़ा जाता है और तोड़ के शायद सुखा कर फिर इसके जो बीच के दाने हैं वो है अपना खसखस. ओके सो आपने देखा होगा कि सारे मसालों में खसखस ज्यादा महंगी बिकती है. सो तो खसखस जो हमारे पास आती है दैट इज नॉट अ ड्रग दैट इज अ मसाला फॉर अस बट इट इज यूज्ड एज ड्रग इट इज यूज्ड एज एन ओपियम. ओके तो इसकी जो खुशबू है नशीली खुशबू इसके मारे ऑटम कभी कभी सोती है. ओके स्पेयर्स द नेक्स्ट स्वाथ एंड ऑल इट्स ट्वाइन फ्लावर्स. तो स्पेयर मतलब वो बचाती है हर फूल को हर पत्ते को हर फल को वो बचाती है खराब होने से. ओके और स्वाथ देखिए यहाँ पे एस डब्ल्यू ए टी एच है लेकिन वो उसको स्वाथ ओ का प्रोनाउंसिएशन है और ये एक मतलब एक कैसे स्वाथ मतलब बहुत सारे फूलों के गुच्छे को पकड़ना और एक साथ उनके फूलों को कट करना. ओके एक स्ट्राइक में उसको कट करना. सो वो देख रही है कि कैसे लोग फूलों को हुक से निकाल रहे हैं फिर सब पकड़ के एक साथ फूलों को हटा रहे हैं. ओके जो एक दूसरे से बंधे हुए हैं. एंड समटाइम्स लाइक अ ग्लीनर द दोस्त कीप स्टेडी दाई लेजन हेड अक्रॉस अ ब्रूक. तो ग्लीनर मैंने आपको पहले ही बताया कि ग्लीनर वो पर्सन है जब फसल वगैरह सब हट जाती है तो लास्ट में जो भी बचता है फ्रूट्स हैं वेजिटेबल्स हैं तो वो उसको जमा करने का काम
वो करती है और फिर वो क्या करती है अपने ऑटम अपने मतलब शी क्रॉसेस द ब्रुक ऑल्सो. ब्रुक मतलब ये देखिए यहाँ पे मैंने बताया एक छोटा सा झरना मीठे पानी का जो बहता है और हमारे जो रोमांटिक सीन है सेटिंग है उसको कंप्लीट करता है. तो ऑटम यहाँ पे भी जाती है इसको ब्रुक को भी वो क्रॉस करती है मतलब शी इज एवरीवेयर. बट और बाय अ साइड ऑफ प्रेस विद पेशेंट लुक द वॉचेस द लास्ट ओजिंग्स आर बाय अस. सो और फिर क्या कर रही हो कभी देख रही हो कि फसल कैसे निकल रही है फल कैसे वो लोग तोड़ रहे हैं पॉपी फ्लावर्स में से उस वो कैसे मतलब उसको तोड़ के कैसे उसको रीप कर रहे हैं. ओके फिर वो विनोइंग क्रॉप्स देख रही है हर चीज पे उसकी नजर है. फिर वो साइडर प्रेस. साइडर प्रेस मतलब एक ऐसी फैक्ट्री जहां पे एप्पल्स को ले जाते हैं और वहां पे जाकर उसको प्रेस करके उसको दबा दबा के एप्पल्स को तोड़ तोड़ के उसकी वाइन बनाते हैं. तो वहां पे वो बैठ के देख रही है कि एप्पल वाइन कैसे बन रहा है वो फैक्ट्री में प्रेस में और वहां आखिरी बूंद तक ओजिंग ट्रिकलिंग ओजिंग मतलब जो रस निकल रहा है तो आखिरी बूंद तक जब तक वो निकालेगा नहीं तब तक वो बैठ के घंटों घंटों देख रही है. तो ऑटम इज प्रेजेंट एवरीवेयर एंड इट इज लुकिंग एट एवरी एस्पेक्ट ऑफ द हार्वेस्टिंग सीजन राइट फ्रॉम बिगनिंग लाइक फ्रॉम द हार्वेस्टिंग फ्रॉम ग्लीनिंग फ्रॉम प्रेसिंग फ्रॉम गिविंग द फ्रूट्स इट्स जूसीनेस ओके इट्स हैवीनेस एवरीथिंग. सो आर ऑटम इज डूइंग एवरीथिंग. सो ये सेकेंड स्टांजा का थोड़ा सा कि वी हैव नोटिस्ड के ऑटम शी इज इन एवरी प्लेस समटाइम्स शी इज सिटिंग विनोइंग समटाइम्स शी इज सिटिंग लेजिली ऑन द फ्लोर ऑफ द बिल्डिंग इन द ग्रेनरी एंड वी ऑल्सो नोटिस के हर हेयर इट इज ग्लोइंग बाय द विंड एंड हियर वी कम टू नो दैट ऑटम इज अ वुमन बिकॉज हर हेयर एंड इज लॉन्ग एंड शी इज सिटिंग देयर एंड देन we also see that she is looking at the harvested crop. She is also looking at the poppies, how they are removed by the scythe or by a hook. And sometimes we see that as a laborer, she is gleaning. She is jo bacha hua hai extra. She is taking, collecting all that, and then she is crossing the brook, hai na? So, and lastly, we see she's sitting in the cider press and she's seeing how the wine is made and how the last, juice is not wasted. Okay, so this is the summary of the second stanza. Now we come to stanza 3. Where are the songs of spring? Where are they? Now see, so this is a sad exclamation. So now in first stanza and in second stanza, we were very happy. We were looking at the fields, we were looking at the fruits, vegetables, all the atmosphere was very bountiful, very tasty, right? But now in stanza 3, right from the first line, where are they? So wo bol raha hai ki spring, I said Vasant Rutu. The speaker, he says, there is no spring here. Where is it? So, think not of them, thou hast them as music too. So, spring mein hi music hota hai, spring mein hi geet gaate hain, spring mein hi bahar aati hai. It's okay. Lekin autumn ki bhi khud ki music hai, khud ki beauty hai. Okay? While bard clouds bloom of the soft dying day. So, bard clouds, matlab yahan pe humne pehle bhi dekha ki clouds hanging hai autumn season mein. So, वो बोलता है कि यहाँ पे क्लाउड्स नीचे तक आए हुए हैं और वो अपनी अपनी उनकी खुद की एक अलग ब्यूटी है. ओके एंड टच द स्टबल प्लेन्स विद रोजी ह्यू. सो ये जो बार्ड जो क्लाउड्स इधर इधर मतलब क्लाउड्स एकदम घने एक साथ पूरे स्काई को कवर नहीं करते कभी एक इधर रहता है कभी उधर ओके उसके बीच में से छन के हल्की हल्की वार्म धूप आ रही है. So, वो बोलता है कि इसकी भी एक ब्यूटी है. इट इज टू इट्स वेरी ब्यूटिफुल द सीन इज वेरी ब्यूटिफुल. और ये जो धूप आ रही है ये गुलाबी गुलाबी धूप है रोजी ह्यू गुलाबी धूप गुलाबी लाइक इट्स पिंकी पिंकिश एंड वो जो पूरे खेत अब कट गए हैं ये देखिए नीचे मैंने फोटो डाला है.
ये अब खेत कट गए हैं और सिर्फ अब स्टबल बचे हैं, STUBBLE, स्टबल मतलब इट इज खुंटी, खुंटी इन मराठी. सो सिर्फ स्टबल बचे हैं. अब इसकी भी एक ब्यूटी है, अब यहाँ पे कोई फल नहीं है, यहाँ पे कोई अनाज नहीं है, सब कट गया है, सब उठा के ले गए हैं, अब सब एक स्टबल है. लेकिन उसके ऊपर भी जो पिंकिश वो जो धूप गिर रही है वो सीन भी इट इज ऑल्सो ब्यूटिफुल. और देन इन ए वेलफुल क्वायर द स्मॉल ग्नैट्स मॉन. तो ग्नैट मतलब छोटी छोटी मक्खियां जो आमतौर पर पानी के पास रहती हैं, वो भिनभिनाती रहती हैं. अब उनकी आवाज आ रही है. अब है ना धूप ढल रही है, शाम हो रही है, और अब आपको पता है कि शाम के वक्त कुछ अजीब कीड़ों की मक्खियों की आवाजें आती हैं. तो सेम वे ग्नैट्स अब बस कर रहे हैं. और मोन, मोन मतलब ये शायद डाइंग, दे आर सैड, ये लोग बहुत दुखी हैं ये सब मक्खियां, क्योंकि अब दिन खत्म हो रहा है. दिन इट इज अ डाइंग डे. डाइंग डे मतलब आज का दिन मर रहा है, आज का दिन खत्म हो रहा है, कल सूरज के साथ वापस नया दिन आएगा. सो ये दिन खत्म हो रहा है, इसमें ये मक्खियां भिनभिना रही हैं और ये आवाज अच्छी नहीं लगती. ओके फिर अमंग द रिवर्स सैलोज बॉर्न अलफ्ट. तो सैलो, सैलो विलो ट्री है. विलो ट्री एक हल्की फुल्की सफेद कलर का ये पेड़ होता है जिससे अपने बैट्स बनते हैं. ओके क्रिकेट के बैट्स जो है वो विलो ट्री से बनते हैं. सो ये जो रिवर है अभी आराम से ये जो विलो ट्री ग्री है उसको वो लेके बह रही है. अलॉफ्ट मतलब ये वो डूब नहीं रही है, वो पानी के ऊपर ऊपर बह रही है. और सिंकिंग एज द लाइट विंड लिव्स और डाइज. और कैसा है पूरा मौसम, अब शाम के वक्त हो रहा है और हल्की हल्की हवा बह रही है और फिर खत्म हो रही है. ओके फिर एंड फुल ग्रोन लैम्स लाउड ब्रीड फ्रॉम हिली बोन. तो ये जो बोन, BOURN, बोन मतलब वो जहाँ पे लैम्स को गोट्स को शीप्स को सब बांधा जाता है वो एरिया, फिर वहां से दूर से कहीं वो अब शाम हो गई है तो सारे जानवर अपने अपने जगह अपने अपने घर आ गए हैं और वहां उनको बांध दिया गया है. और वहां से दूर से आवाज आ रही है उनके ब्लीट करने की. ब्लीट मतलब जो क्राई ऑफ अ लैम इज कॉल्ड अ ब्लीट. सो जो बाबा साउंड आती है दैट इज ब्लीटिंग. तो फुल ग्रोन लैम्स, फुल ग्रोन लैम्स मतलब बहुत बड़े बड़े बकरियां नहीं, हाफ अ ईयर ओल्ड, अगर 6 महीने के भी शीप है तो उसको फुल ग्रोन लैम्ब बोलते हैं. तो अब वो लोग अब घर वापस आ गए हैं और वहां वो आराम कर रहे हैं और कभी कभार उनके आवाजें आ रही हैं. एंड हेच क्रिकेट सिंग एंड विद अ ट्रेबल. हेच क्रिकेट सिंग एंड नाउ विद ट्रेबल सॉफ्ट द रेड ब्रेस्ट विसल्स फ्रॉम अ गार्डन क्रॉफ्ट. तो हेच क्रिकेट, हेज क्रिकेट मतलब हेज मतलब गांवों में जो बाउंड्री वॉल रहती है इट इज नॉट मेड ऑफ सीमेंट एंड वुड, इट इज मेड ऑफ ड्राइड प्लांट्स वगैरह, है ना, ऐसे बाड़ी लगा के अपना बाउंड्री बनाते हैं. ओके तो वहां पे जो क्रिकेट्स हैं, छोटे छोटे जो कीड़े हैं वो भी अब शाम के वक्त आवाजें कर रहे हैं. इनकी आवाजें को अपन सिंगिंग नहीं बोल सकते क्योंकि सिंगिंग इज रिलेटेड टू म्यूजिक एंड म्यूजिक इज प्लीजिंग टू द ईयर. लेकिन ये जो कीड़ों की जो शाम की जो आवाज आती है लाउड आवाज, ये इट इज नॉट वेरी प्लीजिंग साउंड, इट इज नॉट अ वेरी हैप्पी साउंड. और गार्डन क्रॉफ्ट मतलब जो अपने घर के बाजू एक छोटा सा वेजिटेबल गार्डन हम डालते हैं दैट इज कॉल्ड एज ए गार्डन क्रॉफ्ट. तो वहां पे रेड ब्रेस्ट मैंने पहले बोला एक चिड़िया का नाम है जिसको हम रॉबिन बोलते हैं, ROBIN, रॉबिन. तो वो वहां से बैठ के गाना गा रही है, गीत गा रही है. एंड गैदरिंग स्वॉलोज ट्विटर इन द स्काइज. सो गैदरिंग स्वॉलो, अ स्वॉलो अगेन, देखो सैलो, सैलो मतलब वो लकड़ी थी, वो विलो ट्री को सैलो बोलते हैं. और स्वैलो, डब्ल्यू डालो तो इट इज अ माइग्रेटिंग बर्ड. ओके ये माइग्रेटिंग बर्ड है. ये फोटो मैंने डाला है मैंने, देखिए तो इसमें उसकी जो दुम है वो दो टेल्स की जैसी है, स्प्लिट टेल रहता है, व्हाइट ब्रेस्ट रहता है और ब्लैक फेदर्स रहते हैं.
तो ये ऑटम में यूरोप में रहती है, समर में, ऑटम में, और अफ्रीका चली जाती है विंटर्स में. तो ये बर्ड भी वहां बैठ के अपनी आवाजें कर रही है. सो एक छोटा सा समअप करेंगे थर्ड स्टांजा का. तो थर्ड स्टांजा में बहुत कम चीजें हैं जो बता रही हैं ऑटम को या स्प्रिंग को. ओके, यहाँ पे वो बोलता है कि स्प्रिंग को, कि ऐसा नहीं है कि स्प्रिंग में ही म्यूजिक है, ऑटम में भी म्यूजिक है. और बैकग्राउंड ऑफ योर म्यूजिक इन अ सीन इन विच ब्यूटिफुल शैडेड क्लाउड्स एक्सपांड इन द इवनिंग स्काई एंड फिल्टर द सनलाइट सच दैट इट कास्ट पिंक अपॉन द फील्ड्स व्हिच हैव बीन हार्वेस्टेड. तो मैंने बताया स्टबल, फील्ड का स्टबल, उस पर पिंक क्लाउड्स के बीच में से छन के पिंक कलर का सनरेज स्टबल पे गिर रहा है और इट लुक्स ब्यूटिफुल. और अब खत्म हो रहा है ऑटम, ऑटम भी खत्म हो रहा है और यहाँ पे पोयम भी खत्म हो रही है और डे भी खत्म हो रहा है. ओके, सो यहाँ पे म्यूजिक है, किसकी है म्यूजिक? ग्नैट्स की, फ्लाइज की. और दिस म्यूजिक इज नॉट वेरी प्लीजिंग टू द ईयर्स. और दूर से फुल्ली ग्रोन लैम्स, लैम्स की बाबा साउंड आ रही है और क्रिकेट्स की आवाजें आ रही है, रेड ब्रेस्टेड बर्ड की आ रही है, दैट इज रॉबिन, और स्वालोज की आवाजें आ रही है. एंड ये सब जो आवाजें हैं, ये सब शाम की समय की आवाजें हैं जो बता रहा है कि अब रात हो रही है. ओके, सो दिस इज दी थर्ड स्टांजा. सर हाउ मेनी मिनट्स डू आई हैव? यस मैम, यू कैन कंटिन्यू, यू कैन. Yes, sir. Thank you, sir. So, dear students, we have seen all the three stanzas. I hope you have understood the poem. Now, we'll see the theme, the theme of the poem. Like, it is related to beauty and death. So, autumn, like we see that it has been celebrated the beauty of the autumn season. So, autumn season mein kaise summer khatam ho gaya hai, it is almost, and it has given way to the autumn. Now, the sun is very much, mellow, mild. Every fruit, every vegetable is full, sweet and ready to eat. There are thick, fruit vines on the cottage houses and they are heavy. And we see that autumn's this abundance, ye jo khul ke ekdam se फूल है, फल है, वेजिटेबल्स है, दिस इज पॉसिबल ओनली बिकॉज ऑफ द सीजन. और ये सीजन अब खत्म हो रहा है, और सीजन खत्म हो रहा है एंड नेक्स्ट सीजन कौन सा आ रहा है? विंटर. और विंटर में ये सब फूल फल ये सब कुछ नहीं दिखेंगे, सब हर तरफ बर्फ आएगी. बर्फ इसलिए आएगी क्योंकि हम इंग्लैंड में है अभी इस वक्त, दिस पोएम इज रिलेटेड टू इंग्लैंड. सो अब बर्फ आएगी, बर्फ में ये हर फल फूल हर चीज बर्फ से ढक जाएगा. And मतलब in a way it is giving way to death. Okay, so the theme is beauty of autumn season and the end of the autumn season is giving way to death. Now the sun will not shine and there will be only snow everywhere and all the loveliness of the autumn will die away. So this poem is also a theme of beauty and death. And the second theme is embracing the present. So autumn mein, the speaker he says that the nature is beautiful, the nature is colorful. Okay, but in the third stanza he says that do not compare autumn to spring, because autumn has its own music, autumn has its own beauty, autumn has its own imagery, and therefore he says, yeah, whatever is present, at present, whatever we are getting, autumn is beautiful. See, tomorrow it will go and give way to winter. But today, autumn is beautiful. So, enjoy it. No, पहले आज जो आपका समय है, अभी जो है, कल विंटर आने वाला है, कल जाके मौत आने वाली है, इसके डर से आज enjoy करना बंद मत कीजिए. So, enjoy the present. This is the second theme. Okay? So, thank you so much. All of you, I hope you must have enjoyed, you must have understood the poem. Okay, all the best and I wish you all a very safe, happy and healthy future. Over to you, sir.
Thank you, madam. Thank you very much. Dear participants, if you have any doubt with regard to the topic taught by Hashmi ma'am, you can drop your questions on YouTube chat box. I will read and madam will try to answer your questions. If you have any doubt, if you have any question in your mind, you can drop in your YouTube chat box. I will read for her. Yeah, please ask your questions, dear students. I'll be happy to answer them. They are sending a lot of responses saying informative lecture, good lecture, like that. Anyway, dear students, thank you, madam. You have made a wonderful presentation on the topic allotted to you. The entire lecture was very informative and the way you explained was very nice. I am fully confident. I am sure that the students who attended your lecture might have fully satisfied. They might have understood everything you spoke about. So once again, on behalf of the Department of English, Mahila Mahavidyalaya Nandanwan Nagpur, I express my deep sense of gratitude to you for being kind enough to accept our invitation and delivering a wonderful lecture on this occasion. Thank you, madam. Thank you very much. I also appreciate the valuable presence of the students who were there on YouTube channel. Thank you, everyone. Thank you very much. With due respect, I hereby declare that today's session is over. Thank you, sir. Thank you very much, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, sir. It was a pleasure. Madam, you are the host, so please end the meeting. Actually, I had a network problem, so... Should I end it, sir? Yes, ma'am. Yes. Okay, thank you, sir.